Hello guys, welcome to our channel anujindal.in. My name is Chetan and today we are going to discuss about how do we manage our time if we are preparing for SEBI 2023. तो अगर SEBI 2023 SEBI grade A exam के लिए prepare कर रहे हैं हम लोग, तो अपने time को कैसे manage करें, कैसे कितने hours हम लोग extract करें, ठीक है? तो वो सारी बातें हम लोग आज के session में करने वाले हैं. It is very very essential for all the aspirants and candidates who have started with their preparation. ठीक है ना. A brief about myself. My name is Chetan. I have done my bachelor's and master's in commerce from Delhi University. I secured 96.5 percentile in CAT 2016 and an All India rank of third in UGC NET Commerce December 2018 attempt. Moreover, I worked as an assistant audit officer with CAG of India after clearing SSC CGL 2017 with an All India rank of 60. This was a brief about myself. And yes, a very, very important piece of information for all the candidates, all the aspirants out there, that we have launched live courses for live classes basically for these three prestigious examinations, which are RBI Grade B, SEBI Grade A and NABARD. So, in tino ke liye live courses launch kar di hai, because as a candidate, we want ki hume ek live interaction mile from our mentor. So, that is why the purpose for live classes is for better interaction, okay? Live doubt solving for the candidates and also taking into account their work schedules and working aspirants. So, us tarike se bhi humne time rakha hai ki working aspirants bhi sessions ko attend kar payenge. So, sabse pehle baat karenge RBI grade B ki. To for management, the sessions for management will be taken up by Parul ma'am at 8 a.m. and the days are Monday, Wednesday, Friday. Okay. And for ESI, it has already been started by Anuj sir. Okay. No, it will also start. So, for management, ESI, both of them will be starting from 15th July. Okay, and for ESI, it will be 8 p.m. and the days are again Monday, Wednesday and Friday. Okay, finance ka baad mein start karenge once we are done with this. And then if I talk about SEBI, so SEBI has already been started by me. Okay, paper to syllabus. So the four subjects I will be taking up, that is commerce and accountancy, costing, economics and companies act. And management and finance will be taken up by different mentors. So management, as I told you, will be taken up by Parul ma'am. So my timings are 6 p.m. as you all are aware, those of you are attending my sessions, okay? So Monday, Wednesday, Friday and Tuesday being the doubt session, okay? And this has already been started. So live courses ke baare mein, you know, the course fee or other details, jo bhi chahiye, you can visit our website. Also, you can call on our helpline number 9999466225 to get more information about the courses. And then NABARD. So NABARD for ARD, it has already been started by Suraj sir, and for ESI, it will be started shortly. Okay? So this is a brief about the various live courses which we have launched recently. And this is our application which is available on Google Play. So you can download this application, you can share it with your friends who are also preparing for different examinations, because this is a one-stop solution for most of your examination related queries. Okay, na? So this will be very beneficial for you guys. Now in today's session, today's video, I am going to discuss about these three things basically. Number one, general guidelines for everybody that how you can manage your time better. Then specific guidelines for working candidates and specific for non-working candidates. For example, who are students who are not, you know, into any job or something, so unke liye alag guidelines banayi hai. अब सबसे पहले बात करेंगे जनरल गाइडलाइंस की. फर्स्ट ऑफ ऑल विल टॉक अबाउट द जनरल गाइडलाइंस फॉर एवरीबॉडी प्रिपेयरिंग फॉर सेबी ग्रेड ए एग्जामिनेशन. सो हाउ यू कैन मैनेज योर टाइम बेटर. तो आई हैव रिटन डाउन हियर 5 पॉइंट्स. ओके, सो व्हाट आर दीज 5 पॉइंट्स, आई टॉक अबाउट देम वन बाय वन. सबसे पहले कंसिस्टेंट एंड डिसिप्लिन स्टडी, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. ठीक है, इट इज नॉट कि आप दिन में 10 घंटे पढ़ रहे हो, दैट इज नॉट the ideal situation. It should have been कि आप अगर दिन में 4 घंटे भी पढ़ रहे हो, 4 से 5 घंटे भी पढ़ रहे हो. I'm taking an example. These hours will vary if you are working or non-working, depending on that. But consistency and discipline study is important. It is not advisable कि आप एक दिन 10 घंटे पढ़ लो और आगे के 4 दिन आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है. This is not advisable at all. Consistently अगर 2-3 घंटे भी पढ़ोगे तो भी you will clear the examination, because we have ample time. You have at least 6 months in your hand. कम से कम 6 महीने अभी हैं आपके हाथ में. Maybe more than that, depending upon when the notification comes. But at least 6 months you have. Okay. So consistent and disciplined study, keeping your mobile phones away from you while you are studying. This is very very important. ठीक है. तो mobile phones को अपने से दूर रखना है पढ़ते वक्त, ये ध्यान रखना है.
लैपटॉप आप रख सकते हो, बिकॉज लैपटॉप से अगर पढ़ रहे हो, वीडियो लाइव सेशन देख रहे हो, लैपटॉप तो आपको रखना पड़ेगा, ओके. और इफ यू आर वॉचिंग द लाइव सेशन फ्रॉम मोबाइल, दैट इज अ डिफरेंट सिनेरियो. बट अदरवाइज नोटिफिकेशन वगैरह काफी डिस्टर्ब करती है, या तो उनको ऑफ कर दिया करो वाइल यू आर स्टडिंग फ्रॉम मोबाइल. सो टेक दैट थिंग इन टू अकाउंट. देन क्वालिटी स्टडी इज इंपॉर्टेंट, क्वांटिटी इज नॉट इंपॉर्टेंट, क्वालिटी इज इंपॉर्टेंट. जो आप पढ़ रहे हो उस टाइम पे आपका फोकस कितना है, कितना कंसंट्रेशन से पढ़ रहे हो, दैट इज मोर असेंशियल. सो इट इज मोर असेंशियल टू मैनेज फोकस एंड नॉट टाइम. टाइम से ज्यादा अपने फोकस को, अपने कंसंट्रेशन स्पैन को आपको इंक्रीज करना पड़ेगा. वी हैव अ वेरी शॉर्ट कंसंट्रेशन स्पैन दीज डेज. ये पूरी जनरेशन की प्रॉब्लम हमारी, बिकॉज ऑफ द सोशल मीडिया एंड आर मोबाइल फोन्स, आर कंसंट्रेशन स्पैन हैज रिड्यूस्ड. हम एक जगह बैठ के आधा एक घंटा भी हम पूरी कंसंट्रेशन से नहीं पढ़ पाते हैं, इतनी डिस्ट्रैक्शंस होती हैं हमको. एंड इट इज नॉट अबाउट एक्सटर्नल डिस्ट्रैक्शन, इट इज आवर ऑन थॉट पैटर्न. ओके, तो उसको थोड़ा सा मैनेज करना है. फॉर दैट वी हैव वेरियस टेक्निक्स लाइक मेडिटेशन, योगा, सबको पता है, वो चीजें मुझे बताने की जरूरत नहीं है यहाँ पे. देयर आर अ लॉट ऑफ गुड बुक्स अवेलेबल इन द मार्केट इफ यू वॉन्ट टू इंक्रीज योर कंसंट्रेशन स्पैन. देन नो मल्टी टास्किंग गाइज, मल्टी टास्किंग इज अ बिग मिथ. हम सोचते हैं कि मल्टीटास्किंग करके हम अपनी एफिशिएंसी या प्रोडक्टिविटी को बढ़ा रहे हैं, ठीक है. मल्टीटास्किंग को भी हम लोग थोड़ा गलत समझ लेते हैं कई बार उसके मीनिंग को. तो मल्टीटास्किंग, अब आप एक जगह, इसमें यह भी समझना कि एक साथ दो सब्जेक्ट्स भी नहीं पढ़ने हैं. इफ यू आर स्टडिंग वन सब्जेक्ट, स्टडी दैट एट अ टाइम. डू नॉट मिक्स, ट्राई टू मिक्स टू मेनी सब्जेक्ट्स एट अ सिंगल टाइम, ठीक है. फॉर एग्जाम्पल, ऑन अ पर्टिकुलर डे यू आर डिवोटिंग 2 hours फॉर कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी, सो स्टडी दैट. Do not try to study all the 6 subjects in a single day, because that will create a lot of confusion for you. Okay, and after that, prepare a personalized timetable. This is very, very important. Although अभी मैं आपको कुछ specific बता दूंगा थोड़ा थोड़ा कि आप लोग किस तरीके से, which hours will be more productive for you, but still you have to create a personalized timetable, because every person's daily schedule is different. So एक टेलर मेड एक स्टैंडर्डाइज फॉर्मेट नहीं दे सकते. यू हैव टू क्रिएट अ पर्सनलाइज्ड टाइम टेबल दैट आई हैव दिस 6 to 7 months इन माई हैंड, दिस इज माई सिलेबस. फॉर एग्जाम्पल, इन पेपर 2 यू विल से आई हैव 6 सब्जेक्ट्स, ओके, एंड यू नो द वेटेज ऑफ ऑल ऑफ देम इज द सेम. यू हैव टू डिवाइड डिपेंडिंग अपॉन विच सब्जेक्ट इज योर स्ट्रॉन्गर एरिया, विच सब्जेक्ट इज योर वीकर एरिया, विच सब्जेक्ट रिक्वायर्स मोर प्रिपरेशन. फॉर एग्जाम्पल, आई नोटिस्ड लास्ट ईयर की इकोनॉमिक्स was one such subject which was weak for majority of the candidates. तो economics में हो सकता है आपको ज्यादा work करना पड़े depending upon your weak area, okay? या फिर numericals, हो सकता है numericals आपका एक weak area हो, maybe of commerce, accountancy, or of cost accounting, ठीक है? तो एक personalized timetable आपको खुद के लिए create करना पड़ेगा. Make use of the various tools available, like you can make it on Excel, you can use Google calendars, okay? बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं जिनको आप यूज करके एक प्रॉपर कैलेंडर फ्रेम कर सकते हो. दीज वर द जनरल गाइडलाइंस. नाउ आई वुड लाइक टू टॉक अबाउट सम स्पेसिफिक गाइडलाइंस. सबसे पहले बात करूंगा वर्किंग कैंडिडेट्स की, बिकॉज व्हाट आई हैव नोटिस्ड, अ लॉट ऑफ कैंडिडेट्स आर वर्किंग समवेयर, स्पेशली फॉर सेबी एग्जामिनेशन. बिकॉज आपको पता है सेबी में, इफ आई टॉक अबाउट जनरल स्ट्रीम, तो या तो आपके पास लॉ की डिग्री है बैचलर्स की, और मे बी CA हो आप, CS हो, ICWA. बट अगर आपके पास वो डिग्रीज नहीं है तो आपको पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री चाहिए होती है. तो जनरली नोटिस किया है कि मोस्ट ऑफ द कैंडिडेट्स आर वर्किंग समवेयर, ऐसा देखा है मैंने. तो सबसे पहले वर्किंग कैंडिडेट्स की बात करूंगा. यू कैन इजीली डिवोट 2 hours, एटलीस्ट 2 hours डिवोट कर ही सकते हो अर्ली मॉर्निंग, ठीक है, फॉर पेपर 2. पेपर 2 क्यों लिखा है मैंने, बिकॉज पेपर 2 हैज मोर वेटेज. आपको पता है देयर आर 2 phases, phase 1 and phase 2. phase 1 इज एंटायरली क्वालिफाइंग इन नेचर, उसमें कोई कट ऑफ नहीं आती है. बेसिकली मिनिमम कट ऑफ क्लियर कर जाओगे तो phase 2 के लिए आपको कॉल आ जाता है. बट phase 2 में आपको पता है paper 1 का 1/3 वेटेज है और paper 2 का 2/3 वेटेज है. सो paper 2 आपका दोनों ही phases में है. आई थिंक यू आर अवेयर ऑफ दिस बेसिक नॉलेज, बेसिक इन्फॉर्मेशन, दैट paper 2 विच इज द कॉमर्स पेपर, 6 subjects, इट इज बोथ इन phase 1 ऑल्सो एंड phase 2 ऑल्सो. और phase 2 में आपको पता है यू हैव टू क्लियर द कट ऑफ, मिनिमम भी क्लियर करना है और जो कट ऑफ आएगी वो भी क्लियर करनी है. एंड इट इज The weightage of paper 2 is 2/3. So paper 2 is more important, guys. And conceptually समझना भी उसको थोड़ा सा time लगता है. तो paper 2 के लिए आपको morning hours devote करने चाहिए. Maybe 5 AM to 7 AM you can give paper 2. Or if you can wake up earlier, depending upon when you sleep at night. तो रात को जल्दी, because morning में मेरे को ऐसा लगता है productivity ज़्यादा होती है. इट कैन बी डिफरेंट फॉर पीपल कि कई लोग रात को ज्यादा अच्छा पढ़ पाते हैं, बट जनरली जो मॉर्निंग में हम याद करते हैं, देखो ये हम लोग
दिस इज एन ओल्ड एज सेइंग कि जो मॉर्निंग में सुबह उठ के पढ़ते हैं वो आप हमें रिटेन हो जाता है मेमोरी में, इसलिए मैं बोल रहा हूँ, बट यू कैन अकॉर्डिंगली एज पर योर स्केड्यूल आप थोड़ा सा फिक्स कर सकते हैं, बट जनरली मॉर्निंग में अच्छा रहता है 5 AM to 7 AM, या फिर आप और जल्दी उठ सकते हो सो बेटर, राइट? देन टेक अ स्मॉल नैप आफ्टर दैट, बिकॉज आप लोगों को ऑफिस जाना होगा अपने, जो भी आप जॉब कर रहे हैं, वट एवर, प्राइवेट जॉब, गवर्नमेंट जॉब, वट एवर, सो यू मे हैव टू रीच योर ऑफिस. So after this 2 hour study, 2-3 hour study, take a small nap, maybe half an hour or 1 hour, depending upon when you have to leave for your office. Okay. After taking a nap, so that a nap important hai because so that you do not feel sleepy in your offices. Okay. But again, it is very, very, you know, personalized. Some people do not require a nap. ठीक है. Some people may go for a walk, may go for yoga or some sports, depending upon that. ठीक है. Then during travel and office hours. जब आप ट्रैवल कर रहे हो, मे बी थ्रू मेट्रो, मे बी थ्रू बस और कैब और व्हाटएवर, ठीक है, ड्राइव कर रहे हो तो पॉसिबल नहीं हो पाएगा, ओके, बिकॉज ड्राइव करते वक्त तो आप नहीं पढ़ सकते हो, मे बी आप ऑडियो सुन सकते हो, बट अगेन दैट इज योर कॉल, बिकॉज ऑडियो में भी उतना आप नहीं समझ पाते हैं कई बार, और थोड़ा सा फिर हमारा कंसंट्रेशन भी डाइवर्ट हो जाएगा, ठीक है ना. सो खुद ड्राइव कर रहे हो, दैट्स अ डिफरेंट केस, बट पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज कर रहे हो, सो यू कैन यू नो स्टडी करंट अफेयर्स. करंट अफेयर्स इज द बेस्ट, दिस इज द बेस्ट टाइम टू स्टडी करंट अफेयर्स, बिकॉज करंट अफेयर्स में ऐसा नहीं है कि कोई कंसेप्ट है कि आपको बहुत ज्यादा कंसंट्रेशन लगाना है उस टाइम पे. ट्रैवल करते वक्त हमारा कंसंट्रेशन ऑब्वियसली कम रहेगा, बिकॉज नॉइस है, कमोशन है, काफी लोग जा रहे हैं, आ रहे हैं, तो एट दैट टाइम ड्यूरिंग ट्रैवल एंड ड्यूरिंग ऑफिस आवर्स, व्हेनेवर आपको कुछ टाइम खाली मिलता है, आई एम नॉट सेइंग कॉम्प्रोमाइज ऑन योर वर्क, ओके, अपना काम हमको पूरी ईमानदारी से करना चाहिए, बट ड्यूरिंग ट्रैवल एंड ऑफिस आवर्स, व्हेनेवर यू गेट टाइम, यू कैन स्टडी करंट अफेयर्स, ठीक है. तो आप एक यू नो यू कैन रेफर टू स्पॉटलाइट, आपको पता ही है, आर मंथली मैगजीन, और डेली करंट अफेयर्स जो हमारे चैनल पे आते हैं, टेकन अप बाय आर फैकल्टी, तो आप वो वीडियोस देख सकते हो ड्यूरिंग ट्रैवल टाइम. डेली करंट अफेयर्स फाइनेंस के भी आते हैं, ओके, टेकन अप बाय गुलाबसा मैम, ठीक है. देन आफ्टर दैट 1 hour स्टडी एट नाइट आफ्टर यू रिटर्न फ्रॉम ऑफिस, ठीक है, अगर टाइम मिलता है तो, बिकॉज इट कैन बी डिफरेंट, क्योंकि दोस्त कैंडिडेट्स हु आर इन प्राइवेट जॉब्स, मे बी दे मे नॉट गेट सफिशियंट टाइम एट नाइट, बिकॉज फैमिली के साथ भी टाइम स्पेंड करना होता है, और मे बी सम रिक्रिएशन यू वॉन्ट, सम रिलैक्सेशन यू वॉन्ट, बट इफ यू कैन एक्सट्रैक्ट मे बी हाफ एन आवर, 45 minutes और 1 hour, वट एवर, अगर कर पाते हो तो दैट विल बी ग्रेट फॉर पेपर वन, ठीक है. पेपर वन, अब पेपर वन कौन सा है आपका, यहाँ पे मैं वैसे बात कर रहा हूँ फेज वन पेपर वन. फेज टू पेपर वन की तैयारी तो बाद में भी हो सकती है, बट हाँ, थोड़ा थोड़ा आप फेज टू पेपर वन, दैट इज डिस्क्रिप्टिव पेपर, उसके लिए भी थोड़ा थोड़ा पढ़ सकते हो, ओके, मतलब थोड़ा सा आप आइडिया ले सकते हो किस तरीके से आंसर्स लिखने होते हैं. तो बेसिकली पेपर वन, यू नो, जी करंट अफेयर्स तो हमारा यहाँ कवर हो गया, देन क्वांट रीजनिंग इंग्लिश, QRE, क्वांट रीजनिंग इंग्लिश आप लोग रात में थोड़ा टाइम डिवोट कर सकते हो. दिस इज व्हाट आई फील इज अ गुड एग्जाम्पल, गुड प्रोटोटाइप ऑफ हाउ यू कैन प्लान योर डे इफ यू आर अ वर्किंग कैंडिडेट. अब बात करते हैं फॉर दोज हु आर स्टूडेंट्स, हु आर नॉन वर्किंग, और हु मे बी इन द फाइनल ईयर ऑफ देयर कॉलेजेस. अगर आप लोग अपने फाइनल ईयर हो कॉलेज में अभी आप कुछ कोर्स कर रहे हो, ठीक है, बट आप जॉब नहीं कर रहे हो बेसिकली, तो फॉर दोज कैंडिडेट्स, ठीक है, अगेन आई वुड से मॉर्निंग आवर्स आर द बेस्ट फॉर स्टडी. दिस इज अ यूनिवर्सल थिंग विच आई फील, बट अगेन आपको लगता है कि नहीं, मॉर्निंग में नहीं पढ़ते हैं, मॉर्निंग में हमारा स्केड्यूल कुछ अलग है, तो मे बी आप रात को भी पढ़ सकते हो, या मॉर्निंग में थोड़ा लेट स्टार्ट कर सकते हो, मे बी यू कैन स्टार्ट एट 9, ओके, बट जनरली मुझे ऐसा लगता है मॉर्निंग आवर्स में हमारा लर्निंग अच्छा रहता है. देन आफ्टर दैट मेक अ स्टडी ग्रुप, यू कैन डू दिस, सी इफ यू आर एन एनरोल्ड कैंडिडेट, अगर आपने हमारे कोर्स में एनरोल कर रखा है तो ऑलरेडी वी हैव अ ग्रुप ऑफ पीपल, तो वहां पे डिस्कशन फोरम है, टेलीग्राम ग्रुप है, तो वहां पे आपको स्टडी ग्रुप नहीं चाहिए, बिकॉज यू हैव द मेंटर्स विद यू फॉर डिस्कशन एंड यू हैव द अदर candidates who are also preparing. But if you are not an enrolled student, then in that case you can make a study group of people who are also preparing for SEBI grade A. Okay? उससे क्या होता है, एक आपको constant push, constant motivation चाहिए होता है, जो आजकल हमें basically थोड़ा सा एक requirement हो गई है generally. There are very few people who are self-motivated, but generally लोगों को थोड़ा सा push चाहिए, एक constant motivation चाहिए. तो उसके लिए एक स्टडी ग्रुप हेल्प करता है. कीप सम टाइम फॉर रिक्रिएशनल एक्टिविटीज, स्पोर्ट्स, सोशलाइजेशन, योगा, एस्पेशली फॉर नॉन वर्किंग कैंडिडेट्स. व्हाई? बिकॉज वर्किंग कैंडिडेट्स गेट टू सोशलाइज विद देयर ऑफिस कलीग्स, दे गेट टू, उनको थोड़ा सा रिक्रिएशन उनका ऑफिस में हो जाता है, मे बी इन लंच ब्रेक, मे बी आफ्टर
ऑफिस आवर्स, ओके, तो थोड़ा उनका रिक्रिएशन फिर भी हो जाता है, बट फॉर दोज हु आर स्टूडेंट्स नॉन वर्किंग दे रिक्वायर सम इंटरेक्शन बिकॉज वी नो वी आर अ सोशल एनिमल, वी रिक्वायर सम सोशलाइजेशन, सम इंटरेक्शन, सम स्पोर्ट्स, सम आउटडोर एक्टिविटी, तो उसके लिए कुछ टाइम आप निकाल सकते हो, ओके, मे बी वन आवर, मे बी हाफ एन आवर, वट एवर. देन डू सम शॉर्ट टर्म फाइनेंस कोर्सेज, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज दिस विल हेल्प यू इन योर इंटरव्यू. इफ यू गेट सिलेक्टेड, इट विल क्रिएट अ गुड इंप्रेशन ऑन द इंटरव्यूअर दैट यू हैव डन सम शॉर्ट टर्म कोर्सेज, मे बी फ्रॉम NISM, मे बी फ्रॉम NCFM और एनी अदर फाइनेंशियल मॉडलिंग कोर्स, वट एवर, ओके, विच यू कैन डू, मे बी सम स्टॉक मार्केट कोर्स, ठीक है. सो दिस शॉर्ट टर्म फाइनेंस कोर्सेज विल ऑल्सो हेल्प यू बिकॉज इन द इंटरव्यू द इंटरव्यूअर मे आस्क यू कि देर ड्यूरिंग वन आवर यू वर ड्यूरिंग वन ईयर यू वर नॉट डूइंग एनीथिंग, यू वर ओनली प्रिपेयरिंग. तो दैट्स ऑल्सो समटाइम्स क्रिएट अ नेगेटिव इंप्रेशन कि आप पूरे टाइम सिर्फ प्रिपेयर ही कर रहे थे, आपने कुछ और तो किया ही नहीं, ओके. फॉर वर्किंग कैंडिडेट्स दैट इज नॉट अ इशू, या फिर अगर आप कुछ पढ़ रहे हो, यू आर डूइंग सम कोर्स, डिप्लोमा, ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, दैट इज अ डिफरेंट केस. बट इफ यू आर ओनली प्रिपेयरिंग फॉर सेबी, यू आर नॉट डूइंग एनीथिंग एल्स, ओके, इन दैट केस इफ यू एनरोल इन सम शॉर्ट टर्म फाइनेंस कोर्स, इट विल क्रिएट अ गुड इंप्रेशन ऑन द इंटरव्यूअर, ओके, एंड इट विल बिल्ड अप इन टू योर सीवी. देन क्वालिटी वर्सेज क्वान्टिटी, सो ऑलवेज फोकस ऑन क्वालिटी स्टडी. डू नॉट थिंक कि 10 घंटे रोज पढ़ना है, वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है. अगर आप 4 से 6 घंटे क्वालिटी स्टडी कर लेते हो, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है. तो क्वालिटी स्टडी इज मोर इंपॉर्टेंट देन क्वांटिटी स्टडी, आई वुड से. एंड यस, डू नॉट बिकम लेथार्जिक, बिकॉज मैंने ऐसा देखा है कि नॉन वर्किंग कैंडिडेट समटाइम्स बिकम लेथार्जिक, समटाइम्स बिकम लेजी, बिकॉज दे हैव द होल डे विद देमसेल्व्स, सो दे स्पेंड अप अ लॉट ऑफ टाइम ऑन टीवी, ऑन सोशल मीडिया, ओके, और ऑन स्लीपिंग. तो इसलिए आपको अपने आप को एक्टिव रखना पड़ेगा गाइस, ठीक है. इफ यू आर डूइंग सम ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, देन दैट्स अ डिफरेंट केस, बट इफ यू आर प्रिपेयरिंग ओनली फॉर सेबी, ओके, देन ट्राई टू इंडल्ज सम एक्टिविटीज लाइक मेकिंग अ स्टडी ग्रुप, ओके, असेंबलिंग एट सम प्लेस एंड स्टडिंग टुगेदर फॉर सम आवर्स, ओके, और डूइंग सम आउटडोर एक्टिविटी, डूइंग सम शॉर्ट टर्म कोर्स. डू नॉट बिकम लेथार्जिक, इसका ध्यान रखना है आपको बहुत ज्यादा, ठीक है. सो दीज वर आई थिंक सम ऑफ द इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो मैं डिस्कस करना चाह रहा था आप लोगों के साथ, that whether you are a working or non-working candidate, ki how you can better manage your time, rather I would say better manage your focus, theek hai, focus kafi hum lose kar jate hain. So with that I think I can wind up the session. So if you have liked this session, then you can share this with your friends who are also preparing for SEBI examination, SEBI grade A 2023. And yes, if you have any sort of query or doubt, you can post your query in the comment section below. बाकी यू कैन ज्वाइन द टेलीग्राम ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप बहुत ही बेनिफिशियल है आप लोगों के लिए, उसका लिंक है डिस्क्रिप्शन में. वहां पे आपको काफी इंपॉर्टेंट अपडेट्स मिल जाते हैं, यू कैन इंटरेक्ट विद अदर कैंडिडेट्स, तो वो एक आपका स्टडी ग्रुप भी बन जाएगा दैट टेलीग्राम ग्रुप, ओके. चलिए विद दैट आई एंड द सेशन गाइस, ऑल द वेरी बेस्ट, टेक केयर एंड हैव अ नाइस डे.